आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आप देख रहे हैं अहमद बिलाल 5911 व्लॉग। तो जैसा कि आपको पता है मैं कब से वीडियो नहीं बना रहा, कम से कम कोई 3 महीने हो चुके हैं। आपको मैं आज वीडियो बना रहा हूँ। मैं पढ़ाई में बहुत मसरूफ़ रहता हूँ। पढ़ाई करना आपको मैं फुल बताता हूँ कि मैं क्या करता हूँ। पहले मैं स्कूल से आता हूँ, उसके बाद मैं ट्यूशन खाना खा के ट्यूशन चल जाता हूँ। उसके बाद खाना खा के अरबी पढ़ता हूँ। उसके बाद टाइम ही नहीं मिलता, रात हो जाती है, फिर हम लोग टीवी देख के सो जाते हैं। फिर रोज़ाना ऐसे चलता है। कल रात को तबीयत मेरी ख़राब थी, तो उसकी वजह से मैंने आज स्कूल से छुट्टी कर ली। तो आज मैं उसकी वजह से आपको ये वीडियो मिल पा रही है। फुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।